बच्चों पे सख्ती करना छोड़ने वरना बच्चे हाथ से निकल जाएंगे। बच्चा जब पैदा होता है अल्लाह ने उसके अंदर सलाहित रखी हुई थी बच्चा खुद ब खुद चलना सीखता है बच्चा खाना सीखता है बच्चा पीना सीखता है बच्चा अपनी ज़बान सीखता है बच्चे के अंदर ये खुदादा वो सब कुछ करना सीखता है जब बच्चा बड़ा हो जाता है तीन साल से हमें बड़ी फिक्र हो जाती है कि फ़ौर हम स्कूल में इसका एडमिशन करवाएँ हालांकि बच्चे को पाँच साल की उम्र में करवाना चाहिए जब अगर हम तीन साल में भी करवाने जा रहे हैं तो हमारा स्कूल हमें स्कूल की चॉइस करनी चाहिए स्कूल कैसा है क्या बच्चों पर सख्ती ज़्यादा तो नहीं की जाती बच्चों पर ओवरलोड तो नहीं किया जाता बच्चों पर बर्डन तो नहीं डाला जाता ऐसे स्कूल बेशुमार हैं जो रट्टे पे रटा लगवा रहे हैं और बच्चों का कंसेप्ट कंसेप्चुअल लेवल है नहीं बच्चों के अंदर और बच्चों को बहुत ही भर दिया जाता है काम से ओवरलोड कर दिया जाता है आप लोगों ने हदीस पाक सुनी हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है कि बच्चे को नमाज का हुक्म दें जब सात साल का हो जाए और दस साल के बाद सख्ती करें नमाज़ पढ़ाने के लिए दस साल से पहले तो हमारे नबी पाक पाकसम ने भी नहीं फ़रमाया कि बच्चों को डंडे मारें सोटे मारें इसी तरह हम जो अपने लिए पसंद करते हैं हम अपने बच्चों के लिए भी वही पसंद करें अगर एक बच्चा कहता है कि मुझे मेडिकल में नहीं जाना मुझे कंप्यूटर साइंस रखना है और मैं मे, मेरी मेरी मुझे ये मेरी चॉइस ये है मुझे इस चीज़ का शौक़ है तो ज़बरदस्ती बच्चे को मेडिकल में घसीटने की कोशिश ना करें क्या पता कंप्यूटर साइंस में वो आपके मेडिकल में जाने से वो बहुत बेहतर रह जाए और बहुत आगे चला जाए आईटी में चला जाए जहाँ उसके शौक़ हो अगर बच्चा चाहता है कि मैंने सी करना है मैंने आई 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 सी आई सी आई सी, करना है आई सी करना है तो बच्चे को उसकी मर्ज़ी के सबक़ उसको चलने दें हाँ अपने बच्चों का ख्याल रखें अपने बच्चों पे तोज्जा रखें बच्चों को में चेक एंड बैलेंस रखें बच्चे किसी गलत ट्रैक पे तो नहीं चल रहे ये माँ बाप की जिम्मेदारी है बच्चों से दोस्ताना माहौल रखें बच्चे आपसे डरे ना बच्चों को कोई प्रॉब्लम हो कोई शिकायत हो किसी से वो आपसे शेयर करें ऐसा ना हो कि बच्चे आपसे खौफ कहें और आपसे झूठ बोलना शुरू कर दें बिला वजह बच्चों पर सख्तियाँ अच्छी नहीं हैं जो लोग बिला वजह सख्तियाँ करते हैं बच्चे भाग ही जाते हैं बाद में सर पकड़ के रो रहे होते हैं कि हमने क्या किया बच्चों को दीन की तालीम भी दें प्यार से दें मोहब्बत से दें उनको अल्लाह और अल्लाह के रसूल का दीन सिखाएं उनको पता हो माँ का हक़ क्या है बीवी का हक़ क्या है बाप का हक़ क्या है बहन का हक़ क्या है भाई का हक़ क्या है जब वो सारी चीज़ें ये सीखेंगे और खुदा इन मौलवियों के पास भी मत भेजना जो डंडे मार मार के टांगें तोड़ देते हैं बच्चों को बड़े प्यार से पढ़ाएँ बच्चों पर तवज्जो रखें बच्चों को बुरे माहौल से बचाएँ बच्चों की ख्वाहिश के मुताबिक जो उनको लाइन सेलेक्ट करनी हो जो उनको चूज़ करना हो उनका साथ दें और इस तरह बच्चे डेवलप भी होंगे बच्चे तरक्की भी करेंगे और बच्चे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का दीन भी सीखेंगे बच्चे अच्छे इंसान भी बन जाएंगे